तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कंप्यूटर के एक ऐसे सर्टिफिकेशन कोर्स के बारे में जिसको लेकर काफ़ी स्टूडेंट परेशान रहते हैं। आज मैं बात कर रहा हूँ आप लोगों से सीपीसीटी एग्ज़ाम को लेकर। इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन है लोगों को और उनको काफ़ी को ये क्लियर नहीं हो पाता है कि उनको कीबोर्ड लेआउट जो होता है वो कौन सा लेना है। बेसिकली इंग्लिश में जब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं तो उसको को कीबोर्ड लेआउट सेलेक्ट करने की हम लोगों को ज़रूरत नहीं होती, लेकिन यदि हम हिंदी का करते हैं तो उसमें दो कीबोर्ड लेआउट होते हैं हमारे पास में। एक होता है कीबोर्ड लेआउट में रेमिंगटन गिल, दूसरा होता है कीबोर्ड लेआउट इनस्क्रिप्ट। दोनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, साथ में कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे जिससे आप अपने सीपीसीटी एग्जाम को एक बार में ही निकाल सकते हो। तो आपको सबसे पहले कीबोर्ड लेआउट देख लेना है कि आपको कौन सा कीबोर्ड लेआउट समझ में आता है। बेसिकली अधिकतर जो स्टूडेंट यूनिकोड उपयोग करते हैं उनमें देवनागरी के साथ में रेमिंगटन उपयोग करते हैं और ये काफ़ी आसान लगता है उनको। नेक्स्ट टाइम में जब भी वीडियो बनाऊंगा किस प्रकार से आपको हिंदी टाइपिंग करना है, किस प्रकार से आप लोगों को इंग्लिश टाइपिंग करना है और किस प्रकार से सीपीसीटी में क्वेश्चन जो आते हैं उनका अभ्यास आपको करना है। यदि आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। किसी भी प्रकार की आपको इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिलेटेड क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए वो वीडियो जरूर हो। तो देखिए दोस्तों, इसमें महत्वपूर्ण चीज़ जो होती है वो ये होती है कि इनके जो वर्ड्स होते हैं उनको समझना हमें पड़ता है। तो एक मैंने जो रेमिंगटन गिल का जो कीबोर्ड लेआउट है वो ओपन कर लिया। सेकंड जो ओपन करता हूँ मैं वो कीबोर्ड लेआउट में है इनस्क्रिप्ट। तो आप दोनों को ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर जो आपके वर्ड हैं वो काफ़ी डिफरेंट होते हैं। अब जब स्टूडेंट अधिकतर स्टूडेंट देवनागरी पे प्रैक्टिस करता है तो उसको इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट जो है ना वो ऐसा लगता है कि हमने तो एक भी चलाया ही नहीं है और ना हम इसको चला सकते हैं। हाँ, हमें भी ऐसा लगता है, काफ़ी स्टूडेंट को ऐसा लगता है, क्योंकि उसकी जो प्रैक्टिस होती है वो इनवर्ड पर होती है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप रेमिंगटन गिल कीबोर्ड लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं। अब इसकी प्रैक्टिस के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को के लिए लाऊंगा जिसमें बताऊंगा कि स्टेप बाय स्टेप कैसे प्रैक्टिस की कर सकते हैं। बेसिकली छोटे छोटे वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि आप लोगों को देखने में वीडियो बहुत लंबे ना लगे और छोटी वीडियो देखकर भी आप हमारे चैनल से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलता हूँ जिसमें हम लोग बात करेंगे कि इनके जो टाइपिंग है वो कैसे करना है, इनके क्वेश्चन आंसर्स जो है वो कैसे सॉल्व करना है। तो आप मेरे साथ बने रहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।